चलते हैं, गाड़ी लेके आगे सही है। अच्छा, अब एक और काम करते हैं कि ये गाड़ी निकालते हैं, यहाँ से चलते हैं पैदल। गाड़ी ठीक खड़ी है, ये सही खड़ी थी, लेकिन थोड़ा सा इस साइड पे भी करना था इसको। ये गाड़ी लगे ना, पहले इसकी हेडलाइट बच गई, ये साइड का फेंडर से टूट गया गाड़ी का। साइड क्लियर है, चलते हैं। थोड़ा सा और पीछे करें, मेरा ख्याल है। बस ओके, अब चलते हैं चल के, जो है ना वो ठीक है। ओके, हाँ गाड़ी लाइन खड़ी, चल के लेते हैं यार वहाँ से दूसरी गाड़ी। उधर ऊपर खड़ी हुई कार वो सामने खड़ी है, गाड़ी लेते हैं यहाँ से। चल बैठ, गाड़ी खोल। ब्लू गाड़ी लेते हैं, ब्लू गाड़ी सही है। अच्छा, ये तो वो दूसरी बमर बाइक यार से एक कट क्या कर इसको लिखते हैं और इसको लेके इसको भी साइड पे करने का। सीधी नहीं खड़ी हुई यार, चलो खैर थोड़ी और इसको पीछे करना पड़ेगा मेरा ख्याल है। इसको करें साइड, ये वो साइड पे खड़ा, बाकी तो ठीक है तकरीबन। ये यहाँ से करते हैं रिवर्स इसको थोड़ा और यार थोड़ा अभी जाएगी पीछे। चलो टेढ़ी भी थी गाड़ी ये। ओके डन, चल के लेते हैं। बम्पर बाइक खड़ी है, कहाँ पे होगी वो? लेकिन इसको बंदे को यहीं पे खड़ा करते हैं, यहाँ पे गाड़ी कोई नहीं है। इसको कहाँ लेके जाएंगे पैदल? यूता किधर है? वेर यूता, तू भाई खड़ा हो इस जगह पर ही, मैं आता हूँ पुत्र। अब सिलेक्ट करते हैं दूसरा। ओके चल भाई, बाइक गाड़ी उठा यहाँ से। गाड़ी कहाँ है? इस खड़ी गाड़ी